थर्ड ऑप्शन है रेडियो फ्रिक्वेंसी और माइक्रोवेव एब्लेशन। इसमें क्या करते हैं, इसमें हमने क्या करा, एक एंटीना लिया और जो कि रेडियो फ्रिक्वेंसी या माइक्रोवेव जनरेट करता है। उसके बाद हमने लोकल एनएसए से लेकर सुन किया, एक सुई से एनएस डाला, एनएस से डाल के हाइड्रो डिसेक्शन किया, यानी कि थायराइड के चारों तरफ हमने कुछ नॉर्मल सलाइन डाल के जो आर्टरीज और जो भी नर्व वाइटल स्ट्रक्चर होती है उसको हमने एब्लेशन जोन से दूर कर दिया। उसके बाद हम एंटीना लेके गए थायराइड नोडुल के अंदर और उससे एक तार के माध्यम से उसको जनरेटर से कनेक्ट कर दिया। अब जनरेटर को चालू कर दिया। जनरेटर चालू करने के बाद इस एंटीना का टिप क्या करेगा, रेडियो फ्रिक्वेंसी पे भी माइक्रोवेव जनरेट करेगा, जिससे कि ये इसके नोड्यूल की वॉल को डिस्ट्रॉय कर देगा और धीरे धीरे वो नोड्यूल सिकुड़ जाएगा और मरीज को सिम्टम जनरेट नहीं होंगे।